हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। और मेरे साइड से झारखंडी जोहार आप सभी को। तो कैसे हैं आप सब, बताइए कमेंट करके। और मैं आई थी खेत के साइड, तो देखिए कितने लंबे लंबे घास हो गए हैं और पूरे गर्दन तक आ रहे थे घास। आगे बहुत ही लंबा लंबा घास था, ये तो थोड़ा छोटा ही लग रहा है बट आगे में बहुत ज़्यादा लंबा लंबा घास था। और ये देखिए मेरे पापा जा रहे थे आगे से और मैं पीछे से वीडियो कर रही थी। देखिए कितना लंबा लंबा घास हो गया है। हम आए थे घूमने के लिए मॉर्निंग में ही, तो देखिए कितना सुंदर लग रहा है। धान की खेती हुई है, धान पक गया है। आप लोग बताइए कि आपके घर साइड धान कटाना स्टार्ट हुआ है या नहीं। हमारे साइड तो हो ही गया है, लगभग स्टार्ट हो गया है, कहीं कहीं नहीं कटा है। तो देखिए कितना ही खूबसूरत लग रहा है। नीचे ऊपर धूप भी उग गया और कितना प्यारा लग रहा था यार। मेरे को तो आने का मन ही नहीं कर रहा था रिटर्न। मेरे पापा आगे जा रहे हैं, हम लोग जा रहे थे बारी। देखिए और थोड़ा सा मैंने वीडियो क्लिप ले लिया अपना फ्रंट व्यू। फिर देखिए हम लोग बारी आ गए थे और यहाँ पे जो अंकल के बारी है ना, वो ना सरसों लगाए हुए थे। तो पापा बोले थोड़ा बहुत साग ले लो, तो मैं ले रही थी। और कैसा लगा वीडियो आप लोग कमेंट करके बताइएगा।